अरे बेटा, ये खांसी तुम्हारी सहेली नहीं है जो हर समय साथ घूमे। आज इसे ऐसे भगाऊंगी कि रास्ता भी भूल जाएगी। मौसम क्या बदला, गला ढोल बन गया। कभी सूखी खांसी, कभी कफ वाली, जैसे गले में पूरा बाजा बज रहा हो। 1 कप पानी में तुलसी की पत्तियां और कुटी हुई अदरक डालकर अच्छे से उबालो। जब आधा रह जाए तो छान कर। ये चाय गले की सूजन कम करती है, कफ को ढीला करती है और शरीर की रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाती है। अगर ये नुस्खा पसंद आया हो तो इसे साझा करो और ऐसे ही दादी के मजेदार और काम के उपाय जानने के लिए जुड़े रहो। अगर तुम्हें भी ये हर्बल चाय घर लानी है तो इसे खरीदने का लिंक नीचे पिन कमेंट में मिल जाएगा। देर मत करना, सेहत इंतजार नहीं करती।